हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बीनास किचन। आज हम बनाने वाले हैं एक स्पेशल तरह की चाय। इस चाय को आप सर्दी या खांसी जब भी आपको हो तो इसे आप ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है सर्दी खांसी को दूर करने में। तो इस सर्दी के मौसम में इस चाय को ज़रूर आप ट्राई करें। यहाँ पे मैंने 3 इलायची ले लिए हैं, 2 लौंग लिया है, 2 काली मिर्च ले लिए है, 5 से 7 पत्ते मैंने तुलसी के ले लिए हैं। तुलसी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है, सर्दी खांसी को दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल भी होती है ये। तो यहाँ पे मैंने छोटा सा टुकड़ा अदरक का भी ले लिया है। तो अब इन सबको हम कूट लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, इसे हमने कूट लिया है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ चाय को बनाने के लिए। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं 1 कप पानी और इसमें हम 1/4 कप पानी और डाल लेंगे। ये 1/4 कप पानी हमने एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि जब चाय बनती है तो उबलते उबलते वो थोड़ी सी कम हो जाती है। तो यहाँ हम 2 कप चाय बनाने वाले हैं। थोड़ी देर में आप देख सकते हैं पानी जो है वो गर्म होने लगी है। तो अब हम इसमें जो मसाला हमने कूट के रखा था उसे हम डाल लेते हैं और इसे हम 2 मिनट के लिए बॉईल होने के लिए रखेंगे। तो ये बिल्कुल काढ़े की तरह बन जाएगा और इस पानी में इसका पूरा अच्छा फ्लेवर्स जो है वो चला जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है। इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच चाय की पत्ती। तो चाय की पत्ती कुछ कुछ जो होती है वो थोड़ी कम में ही अच्छा कलर आ जाता है, और अगर आपकी चाय की पत्ती में ज़्यादा कलर नहीं आता हो तो आप इसमें 1.5 चम्मच चाय पत्ती डाल सकते हैं। तो अब हम इसमें दूध डाल देंगे। तो यहाँ हमने 2 कप चाय बनाना है तो हमने यहाँ 1 कप पानी का यूज़ किया है और 1 कप दूध का यूज़ करेंगे। 1/4 कप पानी हमने थोड़ा एक्स्ट्रा डाल लिया था। तो ये 1 कप दूध हम इसमें डाल लेते हैं। तो इसे हम मिक्स कर लेते हैं। चाय का टेस्ट बहुत ही अच्छा आने के लिए हम इसे थोड़ा बॉईल करने के लिए रखेंगे। चाय को अच्छी तरह से बॉईल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप यहाँ देख सकते हैं चाय में बॉईल आने लगा है। तो अब हम फ्लेम को लो पे कर देंगे और इसे हम 2 मिनट के लिए बॉईल करने रखते हैं। इससे जो हमारी चाय का टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और चाय जो है वो थोड़ी सी गाढ़ी सी हो जाती है। तो ये हमारी चाय अच्छी तरह से उबल चुकी है। तो हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप थोड़ा सा चीनी को थोड़ा इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं चाय हमारी बन के तैयार है। चीनी भी अच्छी तरह से इसमें घुल चुकी है और चाय का बहुत ही अच्छा कलर आया है। ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आया है और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो अब इस हेल्दी से चाय को हम सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये चाय की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। टिल देन, बाय बाय।